आज हम जानेंगे मुल्तानी कुका कॉफ फाइटर सिरप के बारे में। मुल्तानी कुका कॉफ फाइटर सिरप एक आयुर्वेदिक कॉफ सिरप है। मुल्तानी कुका कॉफ सिरप का निर्माण निम्न औषधियां से मिलकर होता है। नंबर 1, पिप्पली। पिप्पली कफ को उत्पन्न होने से रोकता है। नंबर 2, तुलसी। तुलसी के इस्तेमाल करने से रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। नंबर 3, बनअपशा। यह जमे हुए बलगम को बाहर निकालता है। नंबर 4, कंटकारी। यह श्वास नली को साफ करता है। नंबर 5, यष्टि मधु। यह गले के सभी रोगों में लाभदायक है। मुल्तानी कुका कॉफ फाइटर सिरप का उपयोग निम्न में किया जाता है। अगर किसी व्यक्ति को नज़ला की दिक्कत हो तो यह सिरप गुणकारी है। जुकाम, कोल्ड, कॉफ, नाक का बहना, रनिंग नोज, गले की खराश, सोर थ्रोट को दूर करता है। एलर्जिक खांसी और छाती में जमा कफ को बाहर निकालने में मदद करता है और इम्यूनिटी बढ़ाता है। MRP ₹110 ओनली। इस्तेमाल करने का सही तरीका: अप टू 6 years, यूज हाफ टीस्पून 2.5 ml, 6 to 12 years. Use 1 teaspoon 5 ml above. 12 years, use 2 teaspoon 10 ml 3 times in a day. Shake well before use. For better results, mix Kuka Cough Fighter with half cup of luke, warm water, or as directed by physician